ऐसे जानवर जो अपने ही मौत का कारण बनते हैं। तो अभी इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दो अगर आप अपनी मॉम से प्यार करते हो तो, नहीं तो ये मकड़ी आपको काट लेगी। नंबर 3, बिच्छू। पैदा होते ही बिच्छू अपनी माँ की पीठ पर चिपक जाते हैं और अपनी माँ को ही नोच नोच कर खाने लगते हैं। नंबर 2, हनी बी यानी कि मधुमक्खी। जब मधुमक्खी किसी को डंक मारती है तब उसका डंक टूट जाता है जो उसकी मौत की वजह बनती है। नंबर 1, ऑक्टोपस। आप जानकर हैरान हो जाओगे कि अंडे देने के बाद ऑक्टोपस अंडे के पास तब तक रहती है जब तक कि उनमें से बच्चे ना निकल जाएं और ऐसे ही यह भूख के कारण मर जाती है।